guys, welcome back to my YouTube channel. 9 बजे 9:35 बज गया। अभी मैं ड्यूटी में जा रहा हूँ। इधर सुंदर जगह में दिख सकता है, इधर पानी और फूल वगैरह वगैरह। तो अभी क्या है, ड्यूटी टाइम हो गया अराउंड 9:40। So here I like this place because this is nature area। और सोचा है टाउन में भी बहुत नेचर है, अभी भी still existing different kind of bird in this place। इधर में बहुत सारा बर्ड रहता है, like water duck, you can get it here। जॉगिंग करने के लिए भी आता है आदमी लोग। पार्क जैसा है। और देखो इधर आदमी खड़ा हुआ इधर देख रहा है। इधर दिख सकता है क्या है, गुआवा, हमारा लैंग्वेज में स्ट्रॉबेरी बोलते हैं। देयर ऑल्सो द बर्ड, जूम करेगा वो ब्लैक दिखता है ना, वो भी बर्ड है, वो वाटर डक है। वो अंदर में घुस गया पानी के अंदर में, और एक पेड़ का उधर ब्रांच में है। सो मैं क्या बोल रहा हूँ, बस तो बहुत कम दिख रहा है बर्ड लोग, फिर भी ये नेचर एरिया है। जब इधर में आता हूँ ना, इधर में जब आता हूँ सुकून मिलता हो, क्योंकि गाँव याद करता है। गाँव याद क्यों करता हूँ, क्योंकि ये ना पेड़ पौधा फ्लावर ये सब दिखता है तो गांव याद करता हूँ। क्योंकि मेरा गांव में ज़्यादा पेड़ है, पौधे है, फ्लावर है। जॉगिंग करने के लिए भी आता है आदमी। तो ये क्या फूल है मालूम नहीं है। सोचा है जाने से पहले रास्ते में थोड़ा ब्लॉग बनाता हूँ। ब्लॉग बनाने के बाद मैं अपलोड करूँगा मेरा यूट्यूब चैनल में। यू कैन हियर द साउंड, लॉट ऑफ सी, व्हाट इज दैट? सी गाइस, you can see that is bad। that asukin na kaya so bad kan yung that maturito ng BAT bad munti ha back so ma kaya sa back, which you can see they are hanging with their leg, they are gripping in the branch. You can see them, that is all bad, बाग बोल रहा है। So I like this area because it reminds me that I am staying in my village. Like I feel like this, I feel like that. A very beautiful area. So most of the people are walking through this place, jogging. See the big I think this is not a river, this is a lake. This is lake. See, in winter season, hey, you can see big bird. I have seen now. बड़ा वाला डाक देख रहा हूँ। वो अंदर घुस गया फिर से। ये बहुत सारा है, इधर में भी बहुत सारा। ओ अंदर घुस गया ने बड़ा वाला। ये दिख सकते ओ इधर वो भी बर्ड है, वाटर डक, वो दिख सकते हैं ना, ब्लैक। सो गाइस, मेरे लिए दिल के बात है, दिल के लिए, मेरा दिल खुशी होने के लिए सब्सक्राइब करो। सी यू कैन सी ब्यूटीफुल नेचर, वाओ, आई लाइक इट, this place। You can see, I'll show you another big bird, big water duck। See,
that small kids is seeing the with telescope. Some birds are there. Oh God, I can see you. There's a lot of bat. See, this is not what you know, leaves. This all are bats. My God, see, they're hanging opposite side. वो सब बर्ड ये बैट बड़ा बड़ा बैट है, देख सकते हैं गाइस। ये अभी ये बेंगलोर में है। ब्यूटीफुल प्लेस, आई लाइक इट। पीपल कम एंड हैव जॉगिंग हियर like around 10 or 20. I like I mean 10 20 like it will close this one gate. अभी देख सकते हैं फेंसिंग उधर में। I like this place. Oh, look. Yo guys, look. A very beautiful lake, man. Look. Wow. This look like you know, Batman. But that is water duck. I can see here. There's two students. The students are coming in this way. They express. ये मेरा दोस्तों लोग है। इधर कूदने का मन है, इधर नहाने का बहुत शौक है रे। इधर देख सकता है। बहुत अच्छा सुकून मिलता है ये दिखने से। इसलिए गाइस, मैं आप लोग का छोटा भाई दिल के लिए बोल रहा हूँ। और नेचर देखना है तो इधर कल्याण नगर में दिख सकता है। फ्री नेचर पार्क में, मतलब पार्क जैसा है। गवर्नमेंट जगह है, पैसा नहीं लेता, घूम सकता है आदमी लोग, जॉगिंग करता है और अच्छा दोस्तों लोग के साथ फोटो खींच सकता है। तो चाहेगा तो आ सकता है इधर में। अभी मैं क्या बोल रहा हूँ, इतना ही मेरा वीडियो ख़त्म हो गया। सोचा था ड्यूटी जाने का रास्ते में थोड़ा शूट करूँगा ब्लॉग, शॉर्ट ब्लॉग। तो मेरा काम तो हो गया। और कुछ देखना है तो सब्सक्राइब करो। सब नया वीडियो डालूँगा तो अच्छा नया वीडियो आप लोग के पास पहुँचेगा। तो इसलिए प्लीज़ सब्सक्राइब करना ये जगह के लिए। एग्जैक्ट ये जगह का नाम तो नहीं है, पर हम लोग ये एरिया में रहता है, वो कल्याण नगर बोलता है। देखो वेरी ब्यूटीफुल, आई वांट टू स्विम देयर। दिस नेचर, वाटर आल्सो वेरी वेरी प्योर, वाटर आल्सो वेरी क्लीन। यू कैन सी लाइक green color. I like this nature color, so it make me so happy. Thank you guys, bye bye for watching my video, which I made this video for you all. Subscribe please. Okay, bye.